दोस्तों साउथ के 80% फिल्म में ये कॉमन आवाज आपने तो जरूर सुनी होगी। उल्लू है तू, समझता नहीं है। चाकू तरबूज पर गिरे या तरबूज चाकू पर, दोनों में कटना तो तरबूज को ही। लेकिन क्या आपने ये कभी सोचा है कि ये आवाज किस व्यक्ति की है? आपको जानकर हैरानी होगी कि धनुष, नितिन सूर्यजीवा, महेश बाबू और रामचरण जैसे कई साउथ एक्टर्स के ज्यादातर फिल्मों में यही सेम आवाज आपको सुनने को मिलेगी। लेकिन जिस एक्टर पर ये आवाज ज्यादा फिट बैठती है वो है अल्लू अर्जुन। ये आवाज अल्लू अर्जुन पर इतनी सूट करती हैं कि लोग अल्लू अर्जुन के खुद के आवाज के आगे इनकी आवाज सुनना ज्यादा पसंद करते हैं। तो आपको बताते हैं कि ये व्यक्ति कौन है। इनका नाम है इंडिया के नंबर 1 वॉइस आर्टिस्ट संकेत महात्रे। क्या आप भी इनके आवाज के फैन हैं?